हाउ टू फिक्स फेसबुक रील वीडियो, दिस रील हैज नो साउंड प्रॉब्लम्स। फेसबुक वीडियो में साउंड नहीं आ रहा है, आपको इस प्रकार से एक प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है जहां पे लिखा हुआ है दिस रील हैज नो साउंड, ऑडियो माई बिकम अनअवेलेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट चेंज ऑफ अदर इश्यूज। तो दोस्तों आपको आखिरकार करना क्या है, ये प्रॉब्लम्स क्यों देखने को मिली, इसका रीजंस क्या है, वो चीज़ भी मैं आपको बताऊंगा और इसका मतलब क्या है, इसे सॉल्यूशन कैसे करते हैं, इसे ठीक कैसे करते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, बट आप लोग कोई भी अपनी ही रील वीडियो को क्यों ना देखने के लिए आते हो या फिर गाइस यहाँ से सामने वाले जो यूजर्स है उसकी रील वीडियो को प्ले करते हो तो आपको इस प्रकार से प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। ओके, सो दैट प्रॉब्लम को फिक्स आउट करने के लिए सबसे पहले आपको ऑफिशियली गाइस यहाँ से अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पे आना है। इस प्रकार से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। करना क्या है, आपको गूगल प्ले स्टोर फ्रेंड्स यहाँ से ओपन करना है, मिलेगा इस प्रकार से। आपको यहाँ से फेसबुक को ढूंढ लेना है, फेसबुक सर्च करना है, एप्लीकेशन आएगा, आपका फेसबुक अपडेट मांग रहा होगा तो एक न्यू लेटेस्ट वर्जन के साथ में फेसबुक को अपडेट करना है। ओके, मान लो आपका फेसबुक है वो अपडेट हो चुका है। फेसबुक अपडेट करने के बाद में अब आपको गाइस यहाँ से कट मारना है, ठीक है। अब आपको सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की गाइस यहाँ से साउंड पे जाना है, जैसे कि सेटिंग्स में जाना है, साउंड एंड ब्राइटनेस पे क्लिक करना है, साउंड को आपको फुल सिलेक्ट करना है, ठीक है, साउंड फुल करना है और आपको देखना है कहीं ना कहीं साइलेंट मोड अनेबल तो नहीं है। यदि आपका साइलेंट है या फिर वाइब्रेट है तो आपको यहाँ से साउंड और वॉल्यूम फुल कर लीजिएगा। इतना काम करने के बाद में अब आपको गाइस यहाँ से एग्जाम्पल के लिए आप लोग कोई भी रील्स वीडियो को प्ले करने के लिए जाते हो, ठीक है, कोई भी रील्स वीडियो को प्ले करने के लिए आते हो, आप लोग अपनी रील्स वीडियो प्ले करते हो या फिर एग्जाम्पल के लिए किसी की भी वीडियो को प्ले क्यों ना करते हो, तो दोस्तों आपको ऐसी स्थिति में जो आपकी प्रोफाइल्स पे भी काफ़ी सारी वीडियोज होती हैं जिनको प्ले करने के लिए आप लोग जाते हो, सॉन्ग सुनते हो, लेकिन आपको सॉन्ग है वो साउंड सुना ही नहीं दे रहा है। तो जो मैं तरीका आपको बताया वो फॉलो करना है और सेम आपको लास्ट में इसके ऊपर प्रेस करना है या फिर इन्फॉर्मेशन में आना है। एक बार आपको फेसबुक का फर्स्ट स्टॉप करना है, स्टोरी भी आके क्लियर कैच करना है। क्लियर कैच करने के बाद में अब आपको देखना है जो आपकी प्रॉब्लम है फ्रेंड्स यहाँ से फिक्स आउट होने वाली है। अब मान लो फिर भी आपकी प्रॉब्लम फिक्स आउट नहीं होती है, सिर्फ आपको इतना काम करना है, आपकी प्रॉब्लम में फिक्स आउट हो जाएगी। यदि फिर भी नहीं होती है तो आपको एक बार 3 डॉट पे क्लिक करना है, नीचे की साइड में आना है, आपको गाइस यहाँ से एक ऑप्शंस मिलेगा, साइड में आना है, आपको हेल्प एंड सपोर्ट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है, रिपोर्ट ये प्रॉब्लम पे आना है, इन दोनों ऑप्शंस को बंद रहने देना है, फिर रिपोर्ट ये प्रॉब्लम पे क्लिक करना है, ये इंटरफेस आएगा, ठीक है। तो आपको सबसे पहले यहाँ से कई सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, वाले ऑप्शंस को सिलेक्ट करना है और आपको यहाँ पे लिखना है डियर टीम माय फेसबुक रील्स वीडियोज नो साउंड प्रॉब्लम्स, और जो प्रॉब्लम आ रही दिस रील हैज़ नो साउंड प्लीज प्रॉब्लम फेसबुक, आपको यहाँ से लिखना है प्लीज फिक्स और आपको उस रिक्वेस्ट को सक्सेसफुली सबमिट करना है। आपका काम है यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद में ठीक आपको 24 आवर्स वेट करना है, आपकी प्रॉब्लम है वो भी फिक्स आउट हो जाएगी, आपकी वीडियोज में साउंड है वो आना स्टार्ट हो जाएगा। ओके, सो मिलते हैं न्यू वीडियो में। और आपको कब से प्रॉब्लम आ रही है मुझे कमेंट ऑप्शन में बताना है और वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। थैंक यू।